हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू योर बड़े एजुकेशन। आई एम जितेंद्र त्यागी। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अभी आप हमारे जो रिसेंट वीडियो से आपने ये आइडिया लगा लिया होगा दैट वी पार्टिसिपेटेड इन द आई इन्वेंट फोर इवेंट, ए वेरी गुड रिसर्च एंड डेवलपमेंट टाइप ऑफ प्रोग्राम विच वॉज कंडक्टेड एट IIT दिल्ली बाई 21 डिफरेंट IITs। ओके, सो इन दैट फेयर वी कैन कॉल दैट एज ए रिसर्च फेयर ऑल्सो। So in that fair, 75 important projects were selected from 21 IITs, okay? And professors were there to explain their research activities, what they are currently doing, and their particular important projects, okay? So industry experts were also there. We met there with different professors and also with representatives of different private companies, government organizations, willing to invest, willing to sponsor, willing to purchase the different projects of professors, our respected professors of different IITs. Okay, so in that meeting, I got a very, very important information for all our students. Okay, so soon I am going to tell you that ए वेरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। ओके, ये आपको अपनी नोट करनी है डायरी के अंदर। वॉट इज दैट इन्फॉर्मेशन? वी हैव गॉट दिस इन्फॉर्मेशन फ्रॉम IIT कानपुर। यू नो नाउ डेज अवर कंट्री रिक्वायर ए लॉट ऑफ ड्रोन्स एज वेल एज ए लॉट ऑफ डेवलपमेंट्स इन टेक्नोलॉजीज रिलेटेड टू ड्रोन्स, एंड वी नो दैट IIT कानपुर इज डूइंग वेरी वेल इन दिस डायरेक्शन। ओके, सो देयर आई मेट with one of the respected professor, Professor Abhishek sir of IIT Kanpur. He is from aerospace department. Okay, so I met with him, I discussed many things with him, and there I got this information that IIT Kanpur is going to launch MTech program in UAAV, Unmanned Autonomous Air Vehicle. Nowadays, many students are interested in this program, but no IIT has started this program. Okay, no, there is no option of doing MTech in this UAV technology, but now IIT Kanpur has decided to launch this MTech program. So that is a breaking news for students who are interested in doing projects related to drones and who want to pursue higher education. Okay, in drone technology or UAV related technologies. I know many students wish to join such courses. Okay, so after IIT Kanpur announced this, many other IITs will definitely announce such programs in MTech or MS or any other. So those students who have an interest in such area must prepare. If you are in final year, so you must prepare your project related to such technologies so that it becomes easier for you to join IIT Kanpur aerospace department. And sir told me that all the students, like from electrical background, from mechanical background, from every different branch, students may join this aerospace engineering, and then they can work in this project or such project. Many projects are going on in IIT Kanpur, and definitely you will get benefit. Okay, so now what other things sir has shown us? Okay, उन्होंने अपने जो प्रोजेक्ट रियल में एक ड्रोन है किस तरीके से वो काम कर रहा है और क्या क्या उनके प्लान्स हैं, क्या रिसर्च एरियाज पे वो काम करने वाले हैं या कर रहे हैं अभी रिसेंटली, वो सारा डिस्कशन अभी आपके सामने स्टार्ट होगा. ओके, सो यू हैव टू लिसन दैट केयरफुली एंड यू हैव टू नोट डाउन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स फ्रॉम दैट सो दैट इट विल बी हेल्पफुल फॉर यू दोज who have applied for this winter sessions for admissions in PhD program. Suppose someone willing to join PhD program, definitely the videos which we are sharing nowadays, these are going to be very, very useful for all students, because a lot of information we are getting directly from the professors, what they expect from our students. Okay, so you should watch every video carefully and get the idea about what is actually going on in research in India. Okay, so this was the important information, and now you please watch my discussion with Professor Abhishek sir. You will get a lot of information and you will enjoy it. Okay, so let us start.
तो उसमें ऐसा है कि अभी आईटी कानपुर जल्दी ही मतलब अगले साल से यूएवी टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में नया एमपी प्रोग्राम शुरू कर रहा है। ओके स्टूडेंट्स, सुनाओ आप जो भी इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिकल के स्टूडेंट्स हैं उन सब के लिए एक वेरी गुड प्रोजेक्ट मैं दिखाने वाला हूँ। मेरे साथ हैं सर अभिषेक सर फ्रॉम आईआईटी कानपुर। सर फर्स्ट ऑफ ऑल ब्रीफ इंट्रोडक्शन फ्रॉम योर साइड अबाउट योर डिपार्टमेंट एंड देन आई वांट टू नो अबाउट दिस प्रोजेक्ट। तो मैं आईआईटी कानपुर के एरोस्पेस डिपार्टमेंट का फैकल्टी हूँ और हम लोग ड्रोन्स के क्षेत्र में काफ़ी समय से रिसर्च कर रहे हैं और पिछले 10 साल के रिसर्च में हम लोगों ने बहुत तरह के ड्रोन्स डिज़ाइन किए हैं, डेवलप किए हैं, उनके ऑटो पायलट डेवलप किए हैं, उनकी एरोडायनेमिक्स को स्टडी किया है, उनकी स्ट्रक्चरल मैकेनिक्स को स्टडी किया है और हम लोगों ने एक स्टार्टअप किया है जिसके थ्रू हम लोग हमारे दो ड्रोन के डिज़ाइन को मार्केट में लेके आ रहे हैं। उसमें एक है हेलीकॉप्टर ड्रोन जिसका नाम है विक्रम और दूसरा है ऑर्बिट ड्रोन जो कि लॉजिस्टिक्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है। विक्रम जो है वो मल्टीपर्पज ड्रोन है जो कई तरह के काम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ओके सो सर अभी ये जो प्रोजेक्ट है इसको हम ड्रोन बोल सकते हैं, हेलीकॉप्टर ड्रोन तो कहा था, हेलीकॉप्टर ड्रोन एक बार इधर दिखाइए। ये है आईआईटी कानपुर के प्रोफेसर अभिषेक द्वारा बनाया गया हेलीकॉप्टर ड्रोन। तो सर ड्रोन तो यूएवी दोनों में कुछ डिफरेंस है? सब एक ही चीज़ के अलग अलग नाम है। ओके यूएवी अनमैंड एरियल व्हीकल, ड्रोन जो है वो कॉमन नेम है, ड्रोन एक्चुअली ग्राउंड व्हीकल भी हो सकता है, समथिंग विच इज नॉट कंट्रोल्ड बाई ह्यूमन, उसमें थोड़ा कुछ इंटेलिजेंस हो दैट इज ड्रोन, उसमें मैन बैठा ना हो दैट इज ड्रोन, ग्राउंड भी हो सकता है, अंडर वाटर ड्रोन भी हो सकता है। तो ड्रोन थोड़ा जनरल टर्म है, अनमैंड एरियल व्हीकल ज़्यादा। आपने जो स्टार्टअप आपने स्टार्ट किया है क्या आप उसका नाम बता सकते हैं? कंपनी का नाम है इंडियो एयर सिस्टम प्राइवेट लिमिटेड। और उसमें मतलब जो स्टूडेंट्स हैं जैसे जो अलग अलग आई टी से एम टेक एम एस करते हैं तो जाहिर है कि जो इस फील्ड में जिन्होंने काम किया होगा उनके लिए वर्क करने का भी मतलब उसमें आगे अपॉर्चुनिटी आएगी, स्टार्टअप जैसे जैसे ग्रो करेंगे। और क्योंकि सर जो मतलब आपका इसमें जो कस्टमर्स हैं मतलब ये जो आपने बनाया है इसमें किन कस्टमर्स को अपने ध्यान में रखने के लिए? तो ये मेनली तो हम लोगों ने इसमें डिफेंस के कस्टमर का ध्यान रखा है कि उनके लिए सर्वेलेंस के लिए सोल्यूशन बनाए जो कि सीमा पर अच्छा काम कर सके, बट उसके अलावा ये पुलिस फोर्स के लिए भी बहुत उपयोगी है और कुछ अन्य कंपनीज हैं जो सर्विसेज दे रही हैं, चाहे वो सर्वेलेंस के लिए हो कि आपको कोई एरिया जिसको आपको रेगुलर सर्वेलेंस करना है, सिक्योरिटी कंपनीज है पूरी जरूरत पड़ती है सर्विस फोर्स की। उसके अलावा हमारे कुछ लोग से जो लॉजिस्टिक्स के लिए यूज़ किए जाएंगे रोड ट्रांसपोर्टेशन के लिए तो वो 5 से 10 किलोग्राम का बिल्कुल कर सकता है और डिजास्टर रिस्पॉन्स के लिए काफ़ी काम आ सकता है कि आप सर्वाइवर्स को ढूंढ सकते हैं और उनको आप राहत सामग्री उनके पास पहुँचा सकते हैं। एग्रीकल्चर सेक्टर में भी एग्रीकल्चर सेक्टर में हम लोग एंटर करना शुरू कर रहे हैं, मैपिंग के लिए शुरू कर रहे हैं, अभी सोल्यूशन हमारे जल्दी रेडी होने वाला है और उसके बाद हमारे जो बड़ा ड्रोन है वो स्प्रेइंग के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। तो सर ये जो फील्ड है मतलब काफ़ी पिछले कुछ सालों से ग्रो कर रहा है। बिल्कुल बिल्कुल। और जहाँ तक हमें इंफॉर्मेशन है मतलब हम इस फील्ड में है कि क्या रिसर्च चल रही है अभी अलग अलग आई टीज में, तो आई आई टी कानपुर का एक मतलब बड़ी वैल्यू ब्रांड वैल्यू बन चुकी है जो ड्रोन की फील्ड में। तो जो स्टूडेंट्स जो अलग अलग कॉलेज में इंजीनियरिंग कर रहे होते हैं फ्यूचर में वो आगे आई आई टी कानपुर में आना चाहते हैं, तो अगर वो इस फील्ड में आके आपके अंडर में या दूसरे प्रोफेसर के अंडर में एम टेक या एम एस या पी एच डी या डायरेक्ट पी एच डी करना चाहते हैं तो उनसे आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है और आने के बाद उनके लिए फ्यूचर स्कोप क्या है अगर आप बता दें? तो उसमें ऐसा है कि अभी आईटी कानपुर जल्दी ही मतलब अगले साल से यूएवी टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में नया एमटेक प्रोग्राम शुरू कर रहा है। अच्छा यूएवी में एक नया एमटेक प्रोग्राम शुरू कर रहा है, ये तो बहुत बड़ी मतलब एक न्यूज़ बन सकती है स्टूडेंट कम्युनिटी के अंदर। ये स्पेशलाइज होगा जो इंडिया में पहला ऐसा एमटेक प्रोग्राम है जो सिर्फ पूरा फोकस ड्रोन पे है और ड्रोन के हर एस्पेक्ट के ऊपर है। तो हमारे यहाँ क्या कि इवन एरोस्पेस में भी और इस नए प्रोग्राम में भी हम लोग सारे डिपार्टमेंट से ऑलमोस्ट लोगों को लेते हैं, चाहे वो एरोस्पेस हो गया, मैकेनिकल हो गया, सिविल के लोग भी आते हैं, कुछ इलेक्ट्रिकल के लोग काफ़ी आते हैं, स्टूडेंट्स भी आते हैं। अगर आप 2-3 लाइन में स्टूडेंट से अपनी एक्सपेक्टेशन बता सकते हैं? एक्सपेक्टेशन सिंपल है कि भाई इसकी रिक्वायरमेंट है आपको गेट क्वालिफिकेशन करना है, ठीक है? जो भी स्टूडेंट है वो अपने सदर में गेट एग्जाम दे क्वालिफाई करके एडमिशन मिल जाए उसके बाद, उसके बाद क्या है कि ट्रेनिंग तो हम देंगे। जैसे कि एमएस में जो एडमिशन होता है तो उसमें तो गेट इतना ज़्यादा वैल्यू नहीं रखता, उसमें बच्चे की और चीज़ें भी मैटर करती है, साथ तो फिर भी इम्पोर्टेंट है, गेट क्वालिफाई जरूरी है बट साथ में उसके नॉलेज में मतलब अगर हम बात करें, लेकिन नॉलेज तो ऐसा है कि हम एक्सपेक्ट करते हैं कि स्टूडेंट के अंदर में इंटरेस्ट और पैशन होना चाहिए, नॉलेज तो क्या पा जाता है।
कि कोई भी स्टूडेंट पैदा होकर ड्रोन सीखकर बन जाता है, वो तो वहीं सीखता है, तो वहाँ सीखने आता है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात है कि वो अपने क्षेत्र में अच्छा काम किया हो और उसके अंदर सिंसियरिटी हो और डेडिकेटेड हो कि वो उस क्षेत्र में ही काम करना चाहता है। और ये मेरे को बड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है क्योंकि इंडिया तो एक बड़ा कंट्री है जो टेक्नोलॉजी के फील्ड में काफी ग्रो कर भी चुका है, जो छोटे छोटे कंट्रीज हैं, तो ऐसा भी हो सकता है फ्यूचर में कि इंडिया एक हब बन जाए, जो स्मॉल कंट्रीज हैं जो अपनी ड्रोन इस तरीके के डेवलप नहीं कर सकते उनको भी हम एक्सपोर्ट कर सकते। बिल्कुल, अभी कोशिश यही है कि इंडिया को ड्रोन हब बनाना है, ये हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का भी ये बड़ा उद्देश्य है कि भारत जो है 20 दशक के अंत में ड्रोन का हब बन जाए, ड्रोन मैनुफैक्चरिंग हब। और इसमें ना सिर्फ आपको मेक इन इंडिया हो बट डिजाइन एंड इनोवेट इन इंडिया भी। तो सर काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपने दी, थैंक यू वेरी मच और ऑल द बेस्ट फॉर योर स्टार्टअप। इस तरीके की स्टार्टअप की बहुत जरूरत है कंट्री को और आप जो मेहनत करते हैं आईटी से हम लोग कोशिश कर रहे हैं, देखिए आगे कैसा रहता है। तो अभी इसको सिर्फ हम देख सकते हैं, मतलब ये और कुछ एक्टिविटीज़ के थ्रू भी होते हैं। अब तो यार इसके लिए लायक है। तो जो भी स्टूडेंट्स हैं जिनके पेरेंट्स डिफेंस सेक्टर में हैं, जिनके पेरेंट्स पुलिस में हैं, जिनके पेरेंट्स फार्मिंग में हैं, किसी भी फील्ड में हैं, तो आप लोग अपने उन पेरेंट्स के थ्रू जो भी रिलेशन है आप ये मैसेज पहुंचा सकते हो कि ये जो सर ने स्टार्टअप शुरू किया है, एक बार आप उसका नाम फिर से बोलना चाहेंगे। कंपनी का नाम है इंडियो रेयर सिस्टम प्राइवेट लिमिटेड। हाँ, तो ये कंपनी सर की है और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के ड्रोन्स अगर आप अपने बनवाना चाहेंगे आप उसके लिए भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं सर के साथ, ठीक है। और अपनी अपनी रिक्वायरमेंट जो भी डिपार्टमेंट में बहुत से लोग होते हैं जैसे जो इंजीनियर को डील करते हैं, तो उन सब तक हम ये मैसेज पहुंचाना चाहते हैं, ठीक है। ओके, थैंक यू वेरी मच।